ये वाली जैसे भी बंद अभी इसमें बहुत सारी बालू भरनी पड़ती है क्योंकि ना इसके अंदर चीज नहीं है, बहुत लंबा जैसे भी काम नहीं करता। पहले इसको ऊपर कर लेते हैं तब ऐसा ऊपर नीचे रहने देंगे ना तो आगे ही नहीं जाने देगा इसको। इतनी बार चाट पांच बार थे वो भी। So funny. कि हम अभी दूसरी जगह लेके जाएंगे इसको। अभी इसको ऐसे कर लो तो इसको और तो मेरे जैसे भी जा रही है कि भरना ना मैं कुछ काम से कोई मुझे बुलाया है। चलो आगे चलते हैं। ठीक करो शुरू करो। आगे मोड़े लेकिन हम लोग गाड़ी और हमें बहुत बड़े बताना नहीं है, बताना है। जैसे भी लोग निकाल So funny. हर मेरी गाड़ी बहुत भर रही है। मेरी गाड़ी जल्दी से भर मेरी गाड़ी घूम। हो गया गाइस, अभी भरा दी हम लोग गाड़ी। अब चलो चलाते हैं हम लोग। गाड़ी चल रही है। अबे इंटर खोले जा। निकल गए। हम लोग एक्सीलेटर ज्यादा लगाते थे।
तो नहीं जरूरत होती और नीचे करना पड़ता है तो बहुत नीचे करनी पड़ती है नहीं करती अबे क्या ओके अरे रखेगी यार वो हमारा कंट्रोल भागे अरे गाड़ी जाएगी फिर क्या तो मेरी बात गाड़ी चल रही है चला पलट गई क्या हो जाएगी देखिए ये मस्त नहीं हम जाएंगे नहीं अब गधा नहीं आ करेंगे रे यहाँ पे कोड़े को यार गधा अरे रख रही हूँ लौटम ले लौटम कितने ये अटक गई तब गाड़ी जल्दी गई सामने की बारी आ गई है अब देखो भी तीन निकालो कितना सारी गैस में अरे एक गैस में खत्म गई